वेलकम बैक फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सभी ठीक ठाक से होंगे। फ्रेंड्स, जेके एसएसबी द्वारा टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट करवाया जाना था, बट कोविड 19 के चलते ये जो टेस्ट है अभी तक कंडक्ट नहीं करवाया गया है। बट फ्रेंड्स, इसको आप पॉजिटिविटी के साथ लेके चलो, बिकॉज यू नो बहुत सारे हमारे फ्रेंड्स अभी भी ऐसे हैं जिनकी टाइपिंग स्पीड हो सकता है कि 34 या 33 वर्ड ही आ रही है। तो उनके लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि वो इस जो टाइम पीरियड है जो बीच में अभी डिले हुआ है, इसका वो बेनिफिट ले सकते हैं। बिकॉज फ्रेंड्स, ऐसा नहीं है, जेके एसएसबी बहुत ही जल्द ये जो टाइपिंग टेस्ट है कंडक्ट करवाएगी। और ऐसा है कि अगर आप आज ये जो टाइम अभी चल रहा है, इसमें अगर आप थोड़ा सा हार्ड वर्क कर लेते हो तो आई थिंक इट इज़ नॉट वेरी डिफिकल्ट फॉर यू टू क्वालिफाई दिस टाइपिंग टेस्ट। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसी का डेमो जो है आज हम 10 मिनट्स जो है का समय लेके चलेंगे और इसमें देखेंगे कि कितनी हमारी टाइपिंग स्पीड आती है। फ्रेंड्स, यही टाइपिंग मास्टर सॉफ्टवेयर है जिसके ऊपर जेके एसएसबी हमारा टाइपिंग टेस्ट लेती है। ठीक है, सो फ्रेंड्स आइए शुरू करते हैं आज का ये डेमो। सो यहाँ पे हमने जो है, देखिए यहाँ पे जो मटेरियल हमने टाइप करना है वो ऑलरेडी यहाँ पे टेक्स्ट आ चुका है और यहाँ पे हमारा जो टाइमिंग है वो है 10 मिनट्स का। तो यहाँ पे अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे शुरू कर देंगे। जैसे ही हम फर्स्ट वर्ड टाइप करेंगे तो हमारा जो टाइम है वो स्टार्ट हो जाएगा। सो ए
तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो हमारा टाइपिंग टेस्ट है वो ख़त्म हो चुका है। आइए हम अभी रिजल्ट देखने के लिए इंटर प्रेस करते हैं यहाँ पे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए जो हमारा टाइम था वो था 10 मिनट्स और ग्रॉस स्पीड हमारी है 40 वर्ड्स पर मिनट। एक्यूरेसी हमारी है यहाँ पे 98 वर्ड्स 98% और नेट स्पीड है हमारी 39 वर्ड्स पर मिनट। सो फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि हमने कितने प्यार से यहाँ पे टाइपिंग किया है। कोई भी जिसे कहते हैं कि जल्दबाजी यहाँ पे हमने नहीं दिखाया, बड़े ही आराम से हमने टाइपिंग किया है। सो फ्रेंड्स, अगर आप स्टार्टिंग में जब भी आपका टाइपिंग टेस्ट होता है तो वहाँ पे अगर आप स्टार्टिंग में मिस्टेक्स कर भी देते हैं तो कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप नॉर्मल तरीके से टाइपिंग जो है वो करते रहिए और जो आपको रिजल्ट मिलेगा वो पॉजिटिव ही मिलेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये था आज का टाइपिंग टेस्ट के बारे में। अगर हम चाहें तो इसका जो प्रिंट रिजल्ट है, मीन्स जो रिजल्ट है, वो भी हम व्यू कर सकते हैं। ये देखिए अभी हमने यहाँ पे जो रिजल्ट है उसके लिए हमने वो किया है। तो यहाँ पे जो हमारा ग्रोथ स्ट्रोक्स है वो है 2004 और एक्यूरेसी हमारी है 98%। उसके बाद में जो एरर हिट्स है वो है हमारा 35। अभी यहाँ पे जो नेट स्ट्रोक्स है वो है 1969। ठीक है। सो फ्रेंड्स, यहीं पे अगर हम देखें तो ये जो हमने टेक्स्ट है वो टाइप किया है वो सारा का सारा यहाँ पे दिख रहा है। ठीक है, तो ये था आज के टाइपिंग टेस्ट के बारे में। आई होप आपको ये वीडियो जो है वो अच्छा लगा होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो फ्रेंड्स। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।